दोस्तों आपके सामने चल रहा है टाटा का इलेक्ट्रिक ट्रक। और कमाल की बात यह है कि ये ट्रक 12 साल पुराना है। LPS 4923 2011 मॉडल ये ट्रक है। और इस ट्रक को डीजल से इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट किया गया है, जिसका खर्चा लगभग 10 से 12 लाख रुपए आता है। और साथ ही आपको रेंज मिल जाती है 150 से 200 किलोमीटर। और वो डिपेंड करता है कि आप कितना लोड उसमें ट्रक में भरते हैं, लोड कैपेसिटी पे भी डिपेंड करता है। और ये पुराने ट्रक को भी आप इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करा सकते हैं, जिसका खर्चा 10 से 12 लाख आएगा।